बुखार है तो आपको कैसे अपॉइंटमेंट बुक करना है, ठीक है? आपको यहाँ पे ये वेबसाइट पे आना है, यहाँ पे, और ये जो पेशेंट लॉगिन है इस पे अपना यूज़र आईडी पासवर्ड नहीं है तो साइन अप कर लो और फिर लॉगिन कर लो, लॉगिन बटन पे क्लिक कर लो, ठीक है? लॉगिन करने के बाद ये अ, जो बटन है बुक अपॉइंटमेंट, इस पे आपको, इसके पहले आप अपना बेसिक इन्फॉर्मेशन जो है आप इसको अपडेट करें, फिर बुक अपॉइंटमेंट पे क्लिक करें, ठीक है? यहाँ पे जाने के बाद फिर नीचे एक बुक अपॉइंटमेंट का बटन है यहाँ पे, ठीक है? सिंस 10 डेज़ फीवर सिंस 7 डेज़, ठीक है? अपडेट है फीवर टाइम, ठीक है? और मैंने बोला है फिर बुक करके हाउ इज लास्ट प्रोडक्ट हैव यू ऑलरेडी यस सिंस 3 डेज़ हैव यू यूज्ड नो हैव यू यूज्ड नो you go कर सुन ठीक है? यूज्ड नो हैव यू यूज्ड फ्रॉम 3 डेज़ हैव यू यूज्ड नो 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 have you had any suggestions on how you will use this?